So in today's video, we will discuss the distinction between brachiopoda and plesiopoda. So this topic will help you to write the subjective type of examinations. Sometimes they directly ask discuss the basic differences between the brachiopoda and plesiopoda. Or when we discuss the basic differences between two, one is phylum and another one is class, like brachiopoda is phylum and plesiopoda is class. So when we discuss the basic differences, we are emphasizing on the important points of the phylum or class respectively. So these important points will help you to solve the objective type of questions very effortlessly. So I hope this video will be helpful to you. So before going into the details, we will first discuss the bilateral symmetry in brachiopod and plesiopod, because some of the students were having doubts regarding this small chapter of the brachiopod and plesiopod. So first we will try to understand the concept of bilateral symmetry in the brachiopod phylum and plesiopoda class. So like in brachiopoda, we are defining two valves. One is smaller and another one is larger. So like if we take the examples of our hand, like this is our left hand, this is our right hand. Let's suppose that this left hand is larger than the right hand. So we were saying that the left hand, that is larger one, we call it ventral wall. Or because of the pedicle opening is coming out through the ventral wall, we also named it as a pedicle wall, right? So the right wall is termed as dorsal wall. Because of the brachial skeleton is attached to this dorsal wall, we also termed it brachial wall. ठीक है, तो ये तो basic concept है. Now कि आपका एक assumption ये है, assumption तो नहीं बोल सकते, एक well established fact है कि जो आपके brachiopod के cell हैं वो दोनों unequal है. ठीक है, दिस वॉल एंड दिस वॉल बोथ आर अनइक्वल बट दे आर इक्विलेटरल. इक्विलेटरल का मतलब क्या है कि उसकी हर लेंथ, हर साइड की जो लेंथ है वो इक्वल है. इक्विलेटरल ट्राइंगल अपन जैसे डिफाइन करते हैं तो बोलते हैं ना कि द ऑल द साइड्स आर इक्वल. सो द वॉल ऑफ ब्रेक्योपोड आर इक्विलेटरल बट दे आर अनइक्वल, राइट? सो जैसे ये आपका वेंट्रल वॉल लार्जर है, ये आपका डोर्सल वॉल स्मॉलर है. तो जब आप इनको दोनों को मिलाएंगे तो मान लेते हैं कि ये आपका पोस्टीरियर मार्जिन है और ये आपका एंटीरियर मार्जिन है. ठीक है, तो ये आपका अगर पोस्टीरियर मार्जिन है, तो मैंने बताया था कि व्हेन टू वॉल्स मीट एट पोस्टीरियर मार्जिन देन दे विल फॉर्म ए लाइन ऑफ इंटरसेक्शन. ठीक है, इस लाइन ऑफ इंटरसेक्शन को आप क्या बोलते हैं, हिंज लाइन. ऑन व्हेन दीज टू वॉल मीट एट एंटीरियर मार्जिन दे विल फॉर्म अगेन ए लाइन ऑफ इंटरसेक्शन. दिस लाइन ऑफ इंटरसेक्शन इज नोन एज कमिसर इन ब्रेक्योपोडा. ठीक है, तो अब अपन क्या बोल रहे हैं कि दिस इज द हिंज लाइन, राइट? सो दिस इज द हिंज लाइन. व्हेन वी पास ए प्लेन परपेंडिकुलर टू दिस हिंज लाइन और अक्रॉस दिस हिंज लाइन, वी विल गेट अ बायलेटरल सिमेट्री. सो सपोज दैट दिस इज हिंज लाइन एंड वी आर पासिंग ए प्लेन परपेंडिकुलर टू दिस or across the hinge line. So we will get one section like this and another section like this. So these two sections will be bilaterally symmetrical to each other. So ये कैसा आपका brachiopod में आपको bilateral symmetry तब मिलेगी जब आप hinge line के perpendicular एक plane pass करवाएंगे. ठीक है, अब plesiopod में क्या हो रहा है, plesiopod में ये दोनों wall equal है, that's why we are giving its name as bivalvia. ठीक है, तो अब इसमें दोनों वॉल इक्वल हैं लेकिन वो इनइक्विलेटरल है. इनइक्विलेटरल का मतलब क्या है कि ऑल द साइड्स ऑफ द वॉल आर नॉट इक्वल. ठीक है, तो अब इसमें बेसिक डिफरेंस क्या आ गया कि वो इन इक्विलेटरल वॉल थे बट अनइक्वल वॉल थे, और यहाँ पे क्या हो रहा है, इक्वल वॉल है बट इनइक्विलेटरल है. ठीक है, तो जैसे प्लेसीपोड में क्या होगा, जब आपके पोस्टीरियर मार्जिन पे आपके लाइन ऑफ इंटरसेक्शन बनेगी जिसको आप हिंज लाइन बोल रहे हैं, उस हिंज लाइन के अलोंग एक प्लेन पास करवाएंगे और इन बिटवीन टू वॉल्स, तो यू विल गेट वन सेक्शन लाइक दिस एंड अनदर सेक्शन लाइक दिस. सो दिस विल बी बायलेटरली सिमेट्रिकल टू ईच अदर. सो वी आर गेटिंग ए बायलेटरल सिमेट्री इन प्लेसीपोडा व्हेन वी आर ड्रॉइंग ए प्लेन इन बिटवीन द टू वॉल्स और अलोंग द टू वॉल्स. ठीक है, जो आपकी हिंज लाइन है उसके अलोंग जब प्लेन ड्रॉ करेंगे तो आपको बायलेटरल सिमेट्री मिलेगी, लेकिन आपके ब्रेक्योपोड में क्या हो रहा है कि ये हिंज लाइन है तो इसके परपेंडिकुलर जब आप प्लेन ड्रॉ करेंगे तब आपको बायलेटरल सिमेट्री मिलेगी. होप
you have got the idea of the bilateral symmetry in brachiopod and plesiopod. So now मैं इसकी जो कैमरा है इसकी विड्थ मैं आपको डिक्रीज कर देता हूँ ताकि आपको जो पीपीटी में लिखा हुआ वो आप आसानी से देख पाएँ. So in the brachiopods, the first point is like in brachiopod we are having unequal wall but they are equilateral. First point, the brachia means the skeleton or lophophore. So I have defined the lophophore as the soft organs of the brachiopoda. That was the characteristic feature of the brachiopod phylum. Or lophophore ka main function kya hai? It function to gather the food. ये आपका इम्पोर्टेंट फंक्शन है आपके ब्रेक्योपोड का. ठीक है. नाउ आपका जो अपन ग्रेड एंड बॉडी प्लान की बात करते हैं तो ट्रिप्रोब्लास्टिक सिलमेट ग्रेड विद ओलिगोमेरस बॉडी प्लान. अब इसका मतलब क्या है? अगर आपने ग्रेड एंड बॉडी प्लान का वीडियो लेक्चर देखा है तो अच्छा है, आपको ये आसानी से समझ में आएगा. अगर नहीं देखा है तो मैं इसको शॉर्ट में डिफाइन करता हूँ. ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब थ्री लेयर्स. आउटर लेयर इज एक्टोडर्म, मिडिल मेसोडर्म एंड इनर एंडोडर्म. थ्री लेयर्स एंड सिलमेट मीन्स सिलम. सिलम मीन्स कैविटी. ठीक है. सो ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब थ्री लेयर, सिलमेट मीन्स कैविटी एंड ओलिगोमेरस मीन्स द कैविटी इज ट्रूली सेगमेंटेड. द कैविटी इज सेगमेंटेड. ठीक है. एंड ईच सेगमेंट ऑफ कैविटी इज पजेसिंग वेल डिफाइंड इंटरनल ऑर्गन्स एंड दीज इंटरनल ऑर्गन्स आर फंक्शनिंग इन सच ए मैनर दैट द वेरी फिजिकल एग्जिस्टेंस ऑफ ए लाइफ इज सस्टेनिंग. ये आपका क्या होता है? सिलमेट ग्रेड का ओलिगोमेरस बॉडी प्लान होता है. अब ग्रेड होता क्या है? बेसिकली ग्रेड सिंपल अपन डिफाइन करते हैं कि कोई भी आपका कंस्ट्रक्शन है उसकी डिग्री ऑफ ऑर्गेनाइजेशन अपन क्या रेफर करते हैं? ग्रेड. विच मीन्स द डिग्री ऑफ ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एनी कंस्ट्रक्शन दैट इज रेफर्ड एज ग्रेड. And the anatomical variation within the grade is termed as body plan. So like in human body we have a cavity, that cavity is segmented. Each segment is containing well defined internal organs like heart, lungs, kidneys, intestines. ठीक है. सो अब एनाटॉमिकल वेरिएशन हो सकता है आपका, लाइफ टू लाइफ एनाटॉमिकल वेरिएशन हो सकता है विद इन दिस ग्रेड. बट आपका जो मेजर है वो ये है कि आपका ऑर्गेनाइजेशन कैसा है कंस्ट्रक्शन का और उस कंस्ट्रक्शन के अंदर एनाटॉमिकल वेरिएशन कैसा है. बस इतना सा है इसमें. लेकिन अब ट्रिप्लोब्लास्टिक सिलमेट ग्रेड आपका प्लेसीपोड में क्या हो रहा है कि ट्रिप्लोब्लास्टिक सिलमेट ग्रेड तो मतलब थ्री लेयर भी हैं और कैविटी भी है. बट कैविटी इज सेम, कैविटी है उसके अंदर वो ऐसा लगता है कि वो अलोंग द लेंथ सेगमेंटेड है. स्यूडो मेटामेरस. मेटामेरस मीन्स क्या होता है कि द कैविटी इज सेगमेंटेड अलोंग द लेंथ. लाइक इन केस ऑफ ट्राइलोबाइटा वी हैव डिफाइंड ट्रिप्लोब्लास्टिक सिलमेट ग्रेड विद मेटामेरस बॉडी प्लान. ठीक है. तो जब कैविटी आपके लेंथ के अलोंग सेगमेंटेड हो तब आप उसको मेटामेरस बोलते हैं. व्हेन इट सीम्स लाइक द कैविटी सेगमेंटेड अलोंग इट्स लेंथ देन वी रेफर इट एज ए स्यूडो मेटामेरस. सो प्लेसीपोड पजेज स्यूडोमेटामेरस बॉडी प्लान वेयर एज ब्रेक्योपोड पजेज ओलिगोमेरस बॉडी प्लान. ठीक है. तो ये आप ध्यान में रखेंगे. सो लाइक इन प्लेसीपोड वी आर गेटिंग इक्वल वॉल बट दे आर इनइक्विलेटरल सेल. और इन ब्रेंकिया, ब्रेंकिया मीन्स गिल्स. सो ये पहले से डिफाइन कर चुके हैं. तो अब बायलेटरल सिमेट्री अपन ऑलरेडी समझ चुके हैं कि प्लेन ड्रॉन परपेंडिकुलर टू द हिंज लाइन देन वी विल गेट ए बायलेटरल सिमेट्री. एंड ओवर हियर इन प्लेसीपोडा द प्लेन ड्रॉन अलोंग और इन बिटवीन टू वॉल्स और हिंज लाइन वी विल प्रोड्यूस ए बायलेटरल सिमेट्री. तो ये सिंपल सा कंसेप्ट है, ये आप समझ चुके होंगे. अब इसका नेक्स्ट पार्ट देखते हैं अपन कि जो आपका दोनों वॉल हैं ब्रेक्योपोड के अंदर वो पोस्टीरियर मार्जिन पर आर्टिकुलेटेड होते हैं, ये ध्यान में रखना आप. फिर जो इनआर्टिकुलेट जो फॉर्म्स थी ब्रेक्योपोड में उनके अंदर टीथ प्रेजेंट नहीं होते हैं. ठीक है. तो आपका जो आर्टिकुलेशन है वो टीथ एंड सॉकेट सिस्टम पजेज नहीं करेगा. ठीक है. तो इनआर्टिकुलेट्स में आपके क्या होंगे? नो टीथ है और ना सॉकेट सिस्टम है. और आपके ब्रेक्योपोड में जो वॉल्स की ओपनिंग और क्लोजिंग हो रही है वो अडक्टर मसल और डिडक्टर मसल की हेल्प से हो रही है. अडक्टर मसल विल हेल्प टू क्लोज दी वॉल्स एंड डिडक्टर मसल विल हेल्प टू ओपन दी वॉल्स. तो ये आप ध्यान में रखेंगे. वेयर एज इन केस ऑफ प्लेसीपोड टू वॉल्स आर आर्टिकुलेटेड एट डोर्सल वॉल. तो ये आप ध्यान में रखेंगे. वो पोस्टीरियर मार्जिन पर आर्टिकुलेटेड है, ये आपके डोर्सल मार्जिन पर आर्टिकुलेटेड है. आपके प्लेसीपोड के अंदर टीथ एंड सॉकेट प्रेजेंट होते हैं और दोनों ही वॉल के अंदर होते हैं.
ठीक है। आपको याद हो कि मैंने आपको फेनेटिक या टाइपोमॉर्फिक करेक्टरिस्टिक क्लासिफिकेशन बताया था कि व्हेन यू क्लासिफाई ऑर्गेनिजम्स ऑन द बेसिस ऑफ रेडियली आइडेंटिफाइबल मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स देन वी टर्म्ड इट फेनेटिक और टाइपोमॉर्फिक। आपको याद आ रहा होगा कि प्लेसीपॉड में अपन ने जो उसका डेंटल सिस्टम था उसको अपन ने इस तरह से डिफाइन किया था कि वो उसका आपका एक फेनेटिक फीचर है, ठीक है। और आपके जो वॉल्स हैं इसके अंदर वो ओपन की लिगामेंट्स की हेल्प से ओपन होते हैं और रेजिलियम की हेल्प से क्लोज होते हैं, और आपका जो अडक्टर मसल है वो वॉल्स की क्लोजिंग में हेल्प करता है, और जो लिगामेंट है एंड रेजिलियम है वो आपके वॉल्स को ओपनिंग करने में हेल्प करते हैं। सो दीज आर द बेसिक differences between the brachiopod and plesiopod. I hope you get the idea, and thank you so much for watching this video lecture, and all the very best for your examinations.